इसमें आपको बहुत मजा आने वाला है। तो दोस्तों, जय आदिवासी, जय जवाहर। तो वेलकम टू। तू मेरे से प्यार करती है या नहीं करती? और ज़्यादा फालतू की बातें नहीं करते हुए हम यहाँ से निकल रहे हैं तोरण माई के लिए। जाना था मांगी तुंगी, पर मांगी तुंगी का बजट नहीं बैठ पा रहा, तो इस बार वापस से तोरण माई के लिए जा रहे हैं और काफ़ी इंजॉय करेंगे सोच रहे, पर अभी पता चलता है आगे बारिश क्या मज़ा लाए और क्या नहीं। तो हम फाइनली पार्टी पहुँच गए। अभी गाड़ी में पेट्रोल डलवाया, अब यहाँ से आगे निकलेंगे और पानी भी गिर रहा है बारीक बारीक, ठीक ही लग रहा है। हालांकि वहाँ पर पहुँच के इतना पानी नहीं आना चाहिए। तो फाइनली अभी पार्टी से आगे निकलते हैं और यहाँ से ताम झाम भी सारा हमने ले लिया है। तो हम फाइनली बोकराटा पहुँचने वाले और यहाँ का नज़ारा देख के काफ़ी मज़ा आ रहा हमको। तो हम यहाँ बोकराटा के पास पहुँच गए और हमको लगा कि ये थोड़ा नज़ारा अच्छा खासा दिख रहा है। तो इधर खोदरा वोदरा भयंकर तरीके से जा रहा है और मौसम एकदम बहुत खतरनाक दिख रहा है, पानी भी नहीं गिर रहा है एकदम। और हमारी सीट पे रानी भी इस तरह और पुष्पा अपना वही मूत्र विसर्जन करते हुए जा रहे थे, लोगों को दिखाना करके ये वापस आ चुका है। देखो दोस्तों, यहाँ गाय अपन देखी दे रहा कबीर वहाँ जाने। सो यहाँ से मैं एक फोटो खींच आगे बढ़ना चाहिए। हम यहाँ पे आ गए, बहुत बकचोदी करी हमने, उस बात को नज़रअंदाज करते हुए हम यहाँ तोरण माल पहुँच गए हैं और यहाँ पे हमको टिकट कटवाना पड़ेगी लग रहा है। ये बुकड़े इनकी माँ नहीं चुदाई ना, गाड़ी सही सही चले। हाँ भैया, तो यहाँ पे 100 रुपये हमको देना पड़ेंगे और केस में किसी के पास से फ़ोन पे हो जाएगा? नहीं, कैश दो यार, केस में पैसे होना भी तो चाहिए। 500 का था, इसमें गया 100 का है ना इसमें। तो यहाँ से हमको टिकट कटवानी पड़ेगी। क्यों भैया? टिकट कटवानी पड़ेगी और हम काफ़ी लेट भी हो गए हैं क्योंकि तो रास्ता बहुत लंबा था, ज़्यादा घूमना फिरना हो गया हमारा इस कारण। सो अब फाइनली हम पहुँचने वाले हैं। आप लोग जब तक हमारे साथ बने रहो। इधर रसीद वसीद भी हम कटवाई लिए हैं। रसीद हम काफ़ी समय से चल रहे हैं और चल चल के हम थक गए हैं। जिसको उसको पूछ रहे हम तो यही बोल रहे हैं 30 किलोमीटर 35 किलोमीटर थक गए। ये देखिए दोस्तों, कुछ भी नहीं दिख रहा है यहाँ पे। आप काफी हाइट पे हैं। हाय बोलो गाइस, हेलो बोलो गाइस। तो भाई लोग, बहुत मजा आ रहा है यहाँ का व्यू और हम इतनी ऊंचाई पे है कि आप लोगों को बता नहीं सकते हैं। काफी हाइट पे है और काफी मजा आ रहा है और यहाँ पर इतना कोहरा कि क्या ही बताऊँ आपको। फिर जो भी है काफी एंजॉय कर रहे हैं। अभी तो हम पहुँचे नहीं, काफी समय
सो दोस्तों फाइनली हम पहुंच गए हैं तोरणमाल और ये रहा अपने शिव जी का मंदिर। और काफ़ी समय भी लगा हमको आने में क्योंकि हम रास्ता भटक गए थे। और यहाँ पे आके हमको बहुत अच्छा लग रहा है और ठंड भी बहुत लग रही है, एकदम ठंडी ठंडी हवा। तो फाइनली दर्शन वर्शन भी हो गए भाई लोग के। हम तो नहीं जा पाए क्योंकि थोड़ा नहीं जा पाए इधर सब कुछ। यहाँ पे चाय पीने चल रहे कि पहले लेते हैं, पहले चाय पिया तो चाय वाय पी लेते हैं फिर आगे और घूमते हैं। तो चाय वाय भी पी ले, आप चलते उधर आगे। मंदिर के पीछे एक तालाब है, बहुत शानदार लोकेशन है। जैसे कि मैं पिछली बार आया था और आप लोगों को बताया था कि इस बार मैं सारी चीज़ें दिखाऊंगा, तो इस बार सारी चीज़ें दिखाता हूँ। मंदिर के पीछे एक तालाब है वो भी दिखाता हूँ। तो चलो आप लोग हमारे साथ। हमका भी था ये, हमका भी मालूम। पहली बार अकेला आने का बोल रहा, हमारे साथ भी आने का बोल रहा। इसको हम लेके आएंगे फिर भी। और इंट्रोडक्शन सो फाइनली हम आ गए जो पिछली बार अच्छे से दिखा नहीं पाया था। तो भाई क्या आवाज़ नहीं मजा। तो भाई ये है झरना। भाई तो मैं काफ़ी ऊंचाई पे हूँ तोरणमाल में, और बोला था जैसा कि मैं पूरा लोकेशन दिखाऊंगा। देखो आप भाई इतनी ऊंचाई पे हूँ कि आपको मैं बता नहीं सकता हूँ। और काफ़ी मज़ा आ रहा। मैं भाई साहब इतना खुश हूँ, मैं खुद भी खुश हूँ, मैं किसको बताऊँ किसको नहीं। तो दोस्तों झरना वरना भी हमने देख लिया, नाश्ता वास्ता भी कर लिया। भूख भी काफ़ी जोर की लग रही है और इसलिए बहुत ज़्यादा हो गया। और कोहरा इतना ज़्यादा है कि कुछ चीज़ें क्या देखने को देख ही नहीं पा रहे। क्या करें, कोहरा इतना ज़्यादा हो रहा है कि आप देख सकते हो ये पूरा कोहरा ही कोहरा, एकदम बादल ही बादल दिख रहे हैं। और हम अभी यहाँ से एनर्जी ड्रिंक के साथ। सो दोस्तों फाइनली हमने काफ़ी एंजॉय करा। और एंजॉय क्या करा, कोहरा इतना ज़्यादा हो रहा है कि कोई चीज़ हम देख। सो दोस्तों हम वापस रिटर्न जा रहे थे और हमको यहाँ पे एक बड़ी चुनौती का सामना करना पड़ेगा। इधर ये आप लोग अंधेरे में दिख नहीं रहा होगा, बट ये नदी है। और नदी में हमने जहाँ से इधर गांव वालों से पूछा तो बोल रहे हैं कि शायद ही गाड़ी तो निकलेगी, पर हम कोशिश करेंगे। और हमारे पास इधर पेट्रोल पंप पे भी नहीं है, पेट्रोल भी बिल्कुल कम है। और रिटर्न जाने के लिए तो हमको बहुत फिराव लग जाएगा। तो देखते हैं अभी क्या होता है। नहीं तो फिर आज इधर ही खोदरे नदी में ही मतलब कैंपिंग करनी पड़ेगी। इधर ही माछे वाछे ढूंढ के ना भूंज के खाना पड़ेंगे क्योंकि भूखले भी है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम एक ये है कि यहाँ पे नेटवर्क नहीं है। तो डर इस बात का भी नहीं है, बस घर वाले परेशान होंगे वो नहीं अच्छा लग रहा। और अभी हम ये नदी जा रहे हैं। और हमारे दो मित्र मंडल आगे जा रखे हैं सर्वे करने के लिए। हमको बस ये नदी क्रॉस हो जाएगी, उसके बाद हमको कोई टेंशन नहीं है। ये यहाँ से नदी मतलब मेन लग गई है। और ये कुछ इस तरह से बता रहे हैं, हमें संदेश दे रहे हैं तुम गाड़ी के आगे आगे चलो। ये पूछ पा रहा है ना सीधा पत्थर है क्या, पत्थर है, एक नीचे बात कर, पत्थर होंगे तो ये देखिए दोस्तों हमको खोदरा पार करना पड़ेगा। तो एक बार तो देख ले भाई, देख ये ऐसा आएगी एक पहिया ऐसे अंदर। दोस्तों खुदरे में फंस चुके हैं, गाड़ी कटेगी बेकार तरीके से।
ये देखिए दोस्तों, हमारा टायर फंस चुका है यहाँ पे। तो दोस्तों पिक्चर हो गई, गाड़ी तो निकाल दी, मुँह पे ला दिए थे, पर इधर एक पत्थर आने की वजह से गाड़ी फंस गई और मेरा बहुत दिमाग ख़राब भी हो रहा है। अभी क्या बताऊँ मैं आपको। ये इधर नीचे देख ले राहुल, धमका सकते तो हमारा ये टायर भी फ्री हो चुका है और गाड़ी फंस गई। मुझे उस बात का भी डर नहीं है, डर इस फ्री हो चुका है। राहुल तू कार पे बैठ जा, थोड़ा धक्का कार में जा। डर बस किसी चीज़ का नहीं, नुकसान नहीं होना चाहिए। मेरा बाप मेरे को मार डालेगा, उस बात का डर है हमको। सो राहुल तो काम से पत्थर कितना बड़ा है? बोला तो ये इधर मोड़ा दिया। तो गाड़ी हमारी पत्थर में अटक गई है। कोई डैमेज तो नहीं हुआ? डैमेज आगे तो ये पूरा डैमेज होगा। ये कहाँ डैमेज हो गया? वो आगे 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 क्या डैमेज हो गया? ये भी ढीला होगा कहीं भी बाद में होगा। ये पत्थर पे निकल रहे तो सही साइड निकल जाए। पहिए, ये जो पहिया फ्री हुआ ना, इसके नीचे पत्थर रख देते, दोनों टायर फ्री हो गए हैं तो पत्थर रख देते ना अपन। उठेगी भी नहीं एक तो। अरे तो अपन यहाँ पत्थर रख देते ना। पर वो सीधे नहीं लेगा नहीं। गाड़ी आगे धक्का रही कि नहीं? इधर से उठा के पत्थर रख देते हैं। हाँ वही रखो, पहिए के ऊपर 2 पत्थर रहेंगे। क्या हुआ? हाँ वो पत्थर अटक रखा है बहुत बड़ा। हाँ ये भैया बोला कि हमको यहाँ पे बहुत बड़ा पत्थर है। मेरी अभी फट रही है बहुत बुरी, का नुकसान होगा तो मेरा ढोकरा उड़ा देगा। अरे मैं पत्थर पे खड़ा था, तो मेरे पे ही ला रहे क्या? सो दोस्तों मैं दिख रहा हूँ क्लियर। अच्छा लगा, तोरणमाल घूम के भी अच्छा लगा, सब कुछ अच्छा लगा। पर यहाँ गई है, मेरे को गाली नहीं देना चाहिए पर क्या करूँ, नदी में गाड़ी फंस गई। वो हुआ नुकसान, वो भी दिक्कत नहीं है, चलो ठीक है। लेट भी हो रहे वो भी दिक्कत नहीं, परेशान हो रहे वो भी ठीक है। मेरे बापू की गाड़ी थी इसमें नुकसान हो गया और हमको बहुत बुरा भी लग रहा है। पर हालांकि गाड़ी निकल गई वो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि खोदरे का कोई भरोसा नहीं, रात में पानी बढ़ भी जाए। और टाइम क्या